बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम दोस्त ठीक होंगे। तो दोस्तों आज हमने चीज़ें से कुछ ऑर्डर किया है। चीज़ें से ऑर्डर किया है बिहारी रोल है, अरेबिक रोल है, बिहारी रोल है, फ्राइज़ हैं, सॉस है। और ये अलग से लाया हमने सीख कबाब हैं, चिकन सीख कबाब हैं, चिकन टिक्का है और चिकन शौरमा है और साथ में है पेप्सी। करें वीडियो को शुरू। बिस्मिल्लाह। चलो क्या खाएंगे पहले? ये इस पेप्सी को हम खा के ज़रा देखते हैं ताकि रुश लगे। हाँ जी बोलो। शौरमा करने शौरमा करने रुश खाएगी शौरमा। बिस्मिल्लाह पढ़ो पहले। शाबाश। इसको खाते साथ में ना स्पाइसी, इतना स्पाइसी नहीं। ये अपने हाथ पकड़ पी हम ये शुरू करते हैं। पहले की सॉस को खोल लेते हैं। ये चीज़ इस वालों के लिए मायो टिप है, बड़ी सॉस है, बड़ी ज़बरदस्त होती है ये। और शुक्र हो मैं खोल लेता हूँ, नज़र नहीं आऊँगा। ये उसको कैचअप खोल के देते हैं। चला जाता तो ये मैं फ्राई कर रहा हूँ। इसको मैं फ्राई रखता हूँ, बाकी चीज़ें स्पाइसी हैं। ये शौरमा ले लो। बोतल भी ले। अच्छा जी, हम इसकी रोल से शुरू करेंगे। ये खाने ये खाने अच्छा तो दूसरे दे दो। बड़ा मज़ेदार। अच्छा है ना? अच्छा है ना? चलो ये आप खा लेना। ये शौरमा है जी, इसके अंदर ज़रा स्पाइसी है। ये रोशनी खा सकते हैं। बड़ी चक्की मारी है, बड़ी चक्की की आई रोशनी की। गरम खाएगी ये रोशनी रखी। ये खाना मुझे तो चीज़ के जो है ये रोल हैं, अरेबिक रोल हैं, बिहारी रोल हैं, दोनों बड़े मज़ेदार हैं। शौरमा तो मज़े का लगा। दिल पीस ले कोई बात नहीं। ये टिश्यू साथ में फ्राइज था ना।
खाले खाले इंग्लिश साफ कर लें। ये पेप्सी आज तो इसने शोरमे के बड़े बड़े लुकमे ले लिए हैं। अच्छा लगे। अच्छा जी, ये इसका इनका एक रोल है, बिहारी रोल है, इसको खाएंगे। मज़ेदार। तो इसको आप बने अच्छा क्या पूरा खाना है, जितना खा सके खा लेना। अच्छा ये लो आधा करके, ठीक है, और बढ़ाइए। दूसरी सोच खोल दी हमने। अच्छा जी, हमारे पास एक अरेबिक रोल और रह गया। ये जो इनका रोल है बड़ा मज़ेदार टेस्टी है। ये है
आप तमाम दोस्तों के सपोर्ट का शुक्रिया। एक भाई हैं सैयद शावेज, उन्होंने कमेंट किया है, हमारी वीडियो को पसंद किया है। तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह। आपको अगली वीडियो में, तो इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।